अब आएगा मजा। सबसे पहले किसके साथ करें रेस? गेम हम ही करते हैं। हो जाएगा गाइस, पीछे तक देखो, हम जीतेंगे हम। भाई गाड़ियाँ देखो, यहाँ पे गाड़ियाँ क्या तगड़ी तगड़ी उरुस उरुस सब खड़ी है भाई। भाई ये बहुत पावरफुल गाड़ी है, बहुत ही ज्यादा पावरफुल। तो आज देखते हैं भाई दोनों में से कौन जीतती है। पहली रेस हम आपस में ही कर रहे हैं, उसके बाद फिर और लोगों से करेंगे। भाई रेडी, ऑल द बेस्ट। भाई देखते हैं, कुछ भी हो सकता है गाइस, आज कुछ भी हो सकता है। निकल गई आगे। मेरे हुआ नहीं पता वो चीज। हार गए गाइस, हार गए। ये देखो इतने आगे। मुझे लग रहा है i7 जीतेगी। हरा दिया। भाई अब तो कॉन्फिडेंस आ गया, अब कॉन्फिडेंस आ गया भाई, हराने का सबको। आ जाओ एक बार और गेम ऑफ फ्लीट भैया, एक बार और करेंगे गाइस गेम ऑफ